हेलो गाइस, आज हम आलू बैगन और फ्लावर की सब्ज़ी बनाएंगे। अभी आप देखोगे मैंने इसको भाजी को अच्छे से कट कर दिया है, इसमें पानी भी डाल दिया है। इसको अच्छे से धो के अब हम भाजी बनाएंगे। अभी भी फ्लावर को आप कट करोगे तो इसको अच्छे में पानी में भिगो के इसमें थोड़ा हल्दी डाल लेना, ताकि आपका जो भी गंदगी रहेगा फ्लावर का, क्योंकि कभी कभी फ्लावर में कीड़े भी रहते हैं, तो उसको अच्छे से हल्दी डाल के पानी में 1-2 बार धो के इसका फिर सब्जी आप बना सकते हो। अभी आप देखोगे मैंने कढ़ाई को अच्छे से धो के इसको गैस पे चढ़ा दिया है। 1 स्पून तेल डालना है, उसके बाद जीरा डालेंगे, तो आधा स्पून डालेंगे जो हमने सब्जी कट किया है। तो हमने आज बैगन आलू और फ्लावर की सब्ज़ी हमने कट किया है, तो उसको अभी हम इसमें डालेंगे। अपना गैस का फ्लेम थोड़ा कम करके आप अभी सब्ज़ी डालेंगे। अभी अच्छे से इसमें तो ऐसा करेंगे। 1 चम्मच हल्दी डाला और आधा स्पून 1 और आधा स्पून हमने डाला मिर्ची का पाउडर और 1 स्पून मसाले का गरम मसाला डाल देंगे। अब इसको अच्छे से हम लोग को मिक्स करना है। आप देखोगे मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे पानी। अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी वाला भाजी बनाना है तो आप 2 स्पून भी ऐड कर सकते हो। तो हमने इस पर 2 स्पून पानी ऐड कर दिया है। अभी हम लेंगे 3 टमाटर, इसको अच्छे से धो के कट करेंगे। अभी इसमें हम ऐड करेंगे 3 टमाटर जो हमने अच्छे से धो के कट करके रखे हैं। तो इसको हमने, अब देखोगे गैस का आंच मैंने ऐसा रखा है, पूरा फास्ट मत करना तो आपका पानी पूरा सोख लेगा। तो आपको ऐसे ही मीडियम में गैस रखना है ताकि ये अच्छे से पक जाए और आपका पानी भी सब्जी में रहे। 1 और आधा स्पून हमने लास्ट में नमक ऐड कर दिया है। अभी अब हमारा भाजी बन के रेडी हो गया है।